दोस्तों स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल का ब्लॉग वीडियो में। तो दोस्तों मैं आज आ गया हूँ रायपुर के छत्तीसगढ़ में और मैं जा रहा हूँ अभी काम करने। तो टाइल्स लगाता हूँ, आज मिस्त्री हूँ और मेरे साथ में है दोस्त लोग। देखो दोस्तों ये बिल्डिंग है और मेरे साथ में मेरे दोस्त लोग हैं, जा रहे हैं हम लोग और आप लोगों को दिखाऊँगा। तो लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करना ना भूलो। तो दोस्तों चल रहा हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ अंदर कैसे जाते हैं कैसे नहीं जाते। दोस्तों हम लोग जा रहे हैं अभी अंदर। ये लिफ्ट का इंतजार कर रहे हैं मेरे भाई साहब चंद्रकांत। इधर देखो यार, आ गई लिफ्ट आ गई और लिफ्ट में हम जा रहे हैं दोस्तों। तो अब आ गए हैं 5th फ्लोर पे और जा रहे हैं लिफ्ट से बाहर। और मेरे दोस्त लोग आ रहे हैं और मेरे काका हैं जो हम लोग का हेल्पर है, काम कर रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं अपने फ्लैट में। अरे भाई क्यों दौड़ रहे हो? अरे यार ठंडा लग रहा है। ठंडा लग रहा है। तो हम लोग आ गए हैं अंदर। ये फ्लैट है, देखिए कल का कार्य हुआ है। फ्लैट है और कल का काम हुआ है, हम लोग किए हैं, टाइल्स चेंज किए हैं। और उधर हम लोग का सामान है। ये हॉल है, हॉल और एक बेडरूम है। जो बेडरूम में टाइल तोड़े हैं यहीं पर हम लोग टाइल लगाएंगे। और ये बाथरूम है, अंदर बाथरूम है बहुत बड़ा। तो अभी और ये भी एक छोटा बाथरूम है, बेडरूम है और एक बड़ा बेडरूम इधर भी है और एक इधर बाथरूम है। तो काका बैठे हैं इधर। काका क्या देख रहे हो?
के लिए। तो अभी दिखाता हूँ आप लोग कैसे काटता हूँ। भाई साहब तोड़ रहे हैं टाइल को इधर देखिए, और इधर मैं काट लिया हूँ, अभी थोड़े किसी को भी और एक इधर तोड़ रहे हैं भाई साहब। थोड़ा काम कीजिए, देखिए देखिए कर रहे हैं। तो मेरे एक भाई साहब हैं जो अभी काम कर रहे हैं हम लोग साथ में। वो बंद है, उधर ही बंद है। बात कर रहे हैं उधर ही बंद है। क्या कर रहे हैं भाई साहब, क्या कर रहे हैं?